सबको लगता है भूख लगी है, पर असली कारण कुछ और है। इसको बोलते हैं बोरबोरीगमी। जब आपका पाचन तंत्र काम करता है तो हवा और लिक्विड्स इंटेस्टाइन से मूव करते हैं, तब आती है ये गर्गलिंग साउंड। ये आवाज सिर्फ भूख की वजह से नहीं होती, खाली पेट के साथ भी आ सकती है। पाचन का प्राकृतिक हिस्सा है। अगर एक्स्ट्रा गैस या ब्लोटिंग हो तो ये आवाजें बहुत तेज लगती हैं। ईट स्लोली, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स अवॉइड करो, फाइबर रिच डाइट लो और हाइड्रेटेड रहो। तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो दोस्तों के साथ और कमेंट करो अगर तुम भी कभी ये फेस किया हो।